दि मिस्ट एल जी बी टी क्यू फाउंडेशनतर्फे आयोजित आठव्या आउट अँड लाऊड पुणे इंटरनॅशनल क्वीर फिल्म फेस्टिवलमध्ये पी वाय क्यू एफ एफ व्हॅलेंटाईन ॲट थ्री बेस्ट ऑफ आउट अँड लाऊड आणि बेस्ट इंडियन फीचर फिल्म या सिनेमाने बाजी मारली ह्यूज अँड ब्ल्यूज बेस्ट इंडियन डॉक्युमेंट्री एक्सप्लोरिंग आयडेंटिटी मास्क वर्सेस मास्क बेस्ट इंटरनॅशनल डॉक्युमेंट्री लव्ह प्लस बेस्ट इंडियन शॉर्ट फिल्म एव्हरीथिंग इज इझी एव्हरीथिंग इज हार्ड बेस्ट इंटरनॅशनल शॉर्ट फिल्म व of ऑफ व्हॅल्यू बेस्ट इंटरनॅशनल फीचर फिल्म यांनीही पुरस्कार पटकावले पी आय क्यू एफमध्ये क्यू समुदायासाठी पूरक कार्य करणाऱ्या व्यक्तींचाही सन्मान करण्यात आला क्वीट फाउंडेशनच्या संचालिका माया अवस्थी यांना आऊट अँड लाऊड वॉरियर ऑफ द टू थाउजंड ट्वेंटी अली खान यांना आउट अँड लाऊड वर्क प्लीज ॲडव्होकेट ऑफ द इयर टू थाउजंड ट्वेंटी फोर आय एच सी एलच्या सहयोगी संचालक सुमेक्षा भट यांना आउट अँड लाऊड अलाय मित्र ऑफ द इयर टू थाउजंड ट्वेंटी फोर द इंडियन एक्सप्रेसच्या वरिष्ठ पत्रकार अमृता प्रसाद यांना आउट अँड लाऊड जर्नलिस्ट ऑफ द इयर टू थाउजंड ट्वेंटी फोर तर एम इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेड यांना आउट अँड लाऊड ऑर्गनायझेशन ऑफ द इयर टू थाउजंड ट्वेंटी फोर पुरस्कार देऊन सन्मानित करण्यात आले बोट क्लब रस्त्यावरील गोवेत इन्स्टिट्यूटमध्ये आयोजित महोत्सवात एल जी बी टी क्यू प्लस समुदायातील वैविध्यपूर्ण कथा आणि दृष्टिकोन असलेल्या त्रेचाळीस आंतरराष्ट्रीय आणि भारतीय चित्रपटांचे स्क्रीनिंग झाले याला जगभरातील लोकांनी चांगला प्रतिसाद दिला यावेळी झालेल्या परिसंवादात एमच्या प्रतिनिधी प्रीती जैन दिग्दर्शक फराज अरिफ अन्सारी झेड एस असोसिएट्सचे अली खान मिस्ट एल जी बी टी क्यू फाउंडेशनचे संस्थापक श्याम कोन्नूर यांनी सहभाग घेतला हाँ मैं मैं फेस्टिवल क्यूरेटर हूँ आउट एंड आउट पुणे इंटरनेशनल कोया फिल्म फेस्टिवल के लिए ये आउट एंड लाउट पुणे फिल्म फेस्टिवल आठ साल से हो रहा है मिस चैरिजिबिली के फाउंडेशन के अंडर एक प्रोजेक्ट है इस, uh, इसके थ्रू लाइक वी ब्रिंग मूवीज फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्रीज इस साल ट्वेंटी थ्री कंट्रीज से अबाउट फोर्टी थ्री फिल्म वी प्ले बहुत इंटरनेशनल इंडियन शॉर्ट फिल्म डॉक्यूमेंट्री नरेटिव है वो हम ये फिल्म फेस्टिवल के थ्रू सब एल जी बी टी क्यू इश्यूज का अवेयर अवेयरनेस क्रिएट करने के का एक फिल्म फेस्टिवल है नाम शाम कुंडूर है मैं मिस्ट एल जी फाउंडेशन का डायरेक्टर हूँ और फाउंडर हूँ ये फिल्म फेस्टिवल हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सिर्फ अवेयरनेस के लिए नहीं सिर्फ एडवोकेसी के लिए नहीं आ, ये एक स्पेस भी क्रिएट करता है कम्युनिटी को सेफ स्पेस साथ में आ, मिलने का या उनको एक आ, अगर नए लोगों से मिलने का नए चीज़ें सीखने का दूसरे वर्ल्ड के दूसरे पार्ट में क्या होता है जी कम्युनिटी के अंदर वो जानने का उधर लॉस कैसे इंप्लीमेंट किया है उधर लॉस कैसे इंप्रूव हुआ है या चेंजेस कैसे है एल कम्युनिटी के अंदर दूसरे कंट्री में लर्निंग भी मिलता है फिल्म फेस्टिवल में उसके अलावा जैसे राम ने बताया बहुत सारे पेरेंट्स आते हैं देखने के लिए उनको जानने के लिए क्यों अपने अपने बच्चे ऐसे है या बहुत सारे फ्रेंड्स आते हैं अपने फ्रेंड्स के बारे में जानने के लिए ऐसे ये फेस्टिवल है सबके लिए सिर्फ कम्युनिटी के लिए नहीं आ, हम मैं ये पूछना चाहूँगा नेक्स्ट ईयर से अगर ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें मोस्टली हम इधर गौतम इंस्टीट्यूट हर साल सपोर्ट करता तो मोस्टली तो इधर भी रहता है और आप जैसे मीडिया भी प्रमोट करते हैं तो माय नेम फराज मैंने फंशारी और मैं एक फिल्म मेकर हूँ बॉम्बे से और आज मैं काफी खुश हूँ कि मेरी फिल्म शीख और आ, फेस्टिवल पर क्लोजिंग फिल्म थी और ये हमारे पुणे का प्रेमियर था फिल्म रिलीज हुई थी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में तब तो तीन साल बाद फाइनली फिल्म आई है पुणे में तो मैं बहुत खुश हूँ और आ, आई थिंक आप कैन भी काफी अच्छा था वी है जो आए थे फिर देखने के लिए और आई थिंक जरूरत है इस, इस ऐसे फेस्टिवलों और होने की तो रीजन के क्या होता है ना कि हम इंक्लूजन की बात करते हैं डाइवर्सिटी की बात करते हैं तो वो सिर्फ बातों बातों में रह जाता है पर काम जब होता है जब आप एक्चुअली अपनी बातों को एक्शन में कन्वर्ट करो और उससे काम आगे बढ़ाओ ई so थिंक uh, जो यहाँ पे हो रहा है आउट एंड लाउट पूरे में मिस्ट के मिस फाउंडेशन के जरिए आई थिंक वो बहुत जरूरी है क्योंकि उससे क्या होता है कि जो हम काम करते हैं इंक्लूजन के लिए जो हम काम करते हैं डाइवर्सिटी के लिए जो हम काम करते हैं कम्युनिटी के लिए ताकि उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले अक्रॉस द स्पेक्ट्रम वो ये फेस्टिवल से फिल्म के जरिए स्पेशली क्योंकि हमारे देश में फिल्मों का इतना क्रेज है इतना पागलपन है उसे क्या होता है कि लोग फिल्म देखने आते दे हैं पर जब फिल्म देख के निकलते हैं वो अपने साथ जो है फिल्म के वो अपने साथ लेकर जाते हैं उम्मीद वो है सो आई होप जो लास्ट तीन दिनों में जो फेस्टिवल हुआ है आउट एंड लाउड उसमें काफी लोग आए हैं जो जो कम्युनिटी से नहीं भी है जो कम्युनिटी को सपोर्ट करते हैं और काफी सारे लोग जो आए हैं जो कम्युनिटी को जानना चाहते हैं जो अपने अपनी तरफ से कॉन्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं राइटोर्स

वॉट मैटर्स इज बी शूड ट्रीट पीपल द वे दे वो ट्रीट दैन रान ट्रीटिंगमेंट टू आर कुलीग्स टू वर्क टूगेदर क्योंकि हम इस प्लान में रहते हैं हर किसी को राइट है अपनी वॉइस रेज करने का और अपने आप को जैसा वो प्रेजेंट करना चाहता है हमें उसे एक्सेप्ट करना चाहिए इज वॉट आई फील इक्वलिटी तो तो मेरा नाम अली खान है आ, मैं एक कंपनी जिसका नाम नामस एसोसिएट है रिस्क और रिस्क लीडर हूं। आ, इस फेस्टिवल में पिछले तीन साल से आ रहा हूँ अब आउट और लाउड मूवी फेस्टिवल जो है वो एक तरीके से सामाजिक बदलाव के लिए शुरू किया गया है मगर जो तरीका है अपनी बात बताने का बड़ा आसान है मूवीज के थ्रू है आ, मुश्किल संदर्भ है क्योंकि अगर हम जाके देखने जाएं तो जबकि हमारे कल्चर में हमारे समाज में हमारे पास किन्नर समाज भी रहा है हमारे पास बधाइयाँ भी चलती हैं हमारे पास हिजरा कम्युनिटी भी है मगर जब हम इस पूरी समाज को देखते हैं कम्युनिटी को देखते हैं तो बहुत सारे दिल में सवाल होते हैं आ, कुछ सवाल ऐसे के ये समाज का शोषण है हमारे भारतीय वैल्यूज के अगेंस्ट है हम ये कहते हैं ये मॉडर्न चीजें हैं मगर ये सारी बातें तो हमारे समाज में आइडेंटिटीज बहुत सारे सदियों से हैं बहुत मान्यता दी जाती थी हम घर घर में इज्जत रखते हैं आज भी आ, मगर कुछ सालों से कुछ बातें बदल गई हैं तो इस तरीके के फेस्टिवल्स ये मैसेज हमारे समाज में पहुंचाने में मदद करते हैं कि हम आप की तरह एल लोग भी एक ही जैसे हैं वही खाना खाते हैं वही रोटी खा हैं उसी घरों में रहते हैं वैसे ही कपड़े पहनते हैं हम इन्हें अपना के अपने साथ क्यों नहीं चल सकते हैं जितना हम इन्हें दूर करेंगे उतना ही समाज बिखरेगा जितना हम साथ में लेकर चलें उतना ही बेहतर होगा